आज आप दोस्तों के लिए फॉन जावा के खूबसूरत कुछ ब्रीडर पेयर्स। इन ब्रीडर पेयर्स के साथ आप दोस्तों को मिलेंगे इनके ब्रीडिंग बॉक्स बिल्कुल फ्री। 8 पेयर्स की जी ब्रीडर कॉलोनी है विद हिस्ट्री के साथ, अच्छे साइज में, डार्क कलर में। इसके साथ आपको इनके ब्रीडिंग बॉक्स मिल रहे हैं जी बिल्कुल फ्री। ये बॉक्सेस आप यूज कर सकते हैं जावा की कोई भी मोटेशंस के साथ साथ बजीज के लिए और होगो के लिए भी। अच्छे साइज के बॉक्स हैं। टोटल ये पेयर हैं जी 8 और स्प्लिट हैं जी पेस्टल का भी, क्योंकि इनके रिजल्ट्स में पेस्टल बच्चे भी प्रोड्यूस होते हैं। लोकेशन है जी रावलपिंडी टेंच बाटा की। जो दोस्त भी लेने में इंटरेस्टेड हो चैनल को फॉलो करके इनबॉक्स में राब्ता करें।